बहुत मेहनत करनी पड़ती है, जोर लगाना पड़ता है, उधर भी जाके जोर लगाना पड़ता है, पानी देना पड़ता है, फीड भी देनी पड़ती है। क्या करें, गरीब लोग हैं, काम तो करना है। और तो चलता है, फीड आती है, फिर हाथियों में जाएगी, फिर भी लानों में जाएगी, इधर से ये देंगे अपन है, इधर से छूट जाती है, लाइटें बंद हो जाती हैं, ये छूट जाती है, तो लगा यहाँ से भी जाती है अगर, तो वो भी आते हैं, तो इनमें फिर आते हैं। माशाल्लाह ये 30 दिन का हो चुका है भाई, 10 दिन बाद पैकिंग हो जाएगी, हम अपने घर चले जाएंगे, ये अपने घर चले जाएंगे। 12 ग्राम का ये सीधा है, 5 दिनों में पैकिंग हो जाएगी। गुलाब जाम ये हमारे फैन है, ये हमारे माल को हवाले किया है। ये अस्पताल है, अभी डॉक्टर आएंगे यहाँ। ये सीपी का माल है, जो बीमार हो जाता है इधर डालते हैं हम। वो फैन है सामने, ठंडी हवा देते हैं माल को, और हमें भी देते हैं। ठीक है, ये पीछे पैड भी लगे हुए हैं, वो भी चल रहे हैं।